अरे मैं पूछती हूँ आखिर इन मर्दों को किस बात का घमंड है? आप सब्जी मंडी चले जाओ, पालक, मेथी, धनिया, पुदीना, मिर्च, अधिकतर सब्जियां आपको स्त्रीलिंग मिलेंगी। बात तो सही है। इनके नाम की कद्दू, आलू, टिंडे। आप फूल ही देख लो, चंपा, चमेली, गुलाब, जूही, रजनीगंधा, सब हमारे नाम का। इनके नाम का गेंदा रोड पे बिखरे हुए मिलेंगे। आप नदियां ले लो, गंगा, जमुना, सरस्वती, गोदावरी, नर्मदा, सब हमारे नाम के। इनके नाम का पहाड़, नाला।